तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप देख सकते हैं मेरे हाथ में वीवो का फ़ोन है जिसका मॉडल है गया Y1S, जो कि पूरी तरीके से डैमेज है, आप देख सकते हैं। तो चलिए आज हम इसका फोल्डर चेंज करते हैं। तो टाइम को वेस्ट ना करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं इसकी LCD मेरे पास पहले से है। तो चलिए एक बार हम फोल्डर टेस्ट कर लेते हैं। हमारा फ़ोन फिलहाल चालू हो चुका है, इसे पूरी तरीके से ऑन होने देते हैं। देख सकते हैं हमारा फोल्डर पूरा सही अच्छी तरीके से काम कर रहा है। इसको पकड़े खींचना है आपको, बैटरी बड़े प्यार से बाहर आ जाएगी। ये देखिए,
ये आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन खुल चुका है पूरी तरीके से। और मैं डिस्प्ले अलग करने के लिए सेपरेट पर रखना पड़ेगा थोड़ी देर। निकाल तो हम वैसे भी सकते हैं, लेकिन कांच ज़्यादा ना फैले और ज़्यादा इधर उधर ना भागे, इसके लिए हम इसको सेपरेट पर रखने हैं। तो मैं 5 मिनट के लिए वीडियो को रोकता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फ़ोन गर्म हो चुका है।
देख सकते हैं बोर्ड मेरा पूरी तरह से क्लीन हो चुका है। अब हम इस पर गम अप्लाई करेंगे, तो इसके बाद फोल्डर को पेस्ट करेंगे। देख सकते हैं हमारा फोल्डर कम्प्लीटली लग चुका है।
देख सकते हैं हमारा फोल्डर कम्प्लीटली लग चुका है और फ़ोन चालू हो रहा है अब। देख सकते हैं हमारा फोल्डर कम्प्लीटली लग चुका है, वो कम्प्लीटली वर्क भी कर रहा है। ठीक है, अब वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।